नमस्कार दोस्तों, खांसी या कफ की जब भी बात आती है तो बहुत वैरायटी ऑफ कई तरह की खांसी या कफ होती है। अगर इसको ब्रॉडली हम लोग बात करें, जो कि हम लोग सामान्यतः सुनते भी हैं, सूखी खांसी या वेट कफ, ड्राई या बलगम वाली खांसी, ये दो अलग अलग एक कैटेगरी बनाई गई है। अदरवाइज स्पेशली कैटेगराइज किया जाए तो बहुत तरह की कफ पाई जाती है। इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे 3 ऐसी कौन सी मुख्य होम्योपैथिक दवाएं हो सकती हैं जिनसे कई वैरायटी की खांसी में हम लोग आराम पा सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में जानेंगे 2 ऐसी पेटेंट दवाएं। अगर आप सिम्टम्स में कंफ्यूज हो रहे हैं, लक्षणों को समझने में कंफ्यूज हो रहे हैं, तो उनका सेवन करके भी आप अपनी खांसी की समस्या से, चाहे एक्यूट हो, तत्काल खांसी हुई हो या पुरानी खांसी हुई हो, उसमें आराम पा सकते हैं। मैं डॉक्टर दिग्विजय चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, खांसी की अगर मेनली हम लोग ये बात करें कि क्यों होती है, कब क्यों शुरुआत होती है, आप देखेंगे जब भी किसी को जुकाम होता है तो 90% केसेस ऑफ जो जुकाम होते हैं वो इंड होते हैं जाके कहाँ, खांसी पे खत्म होते हैं। होता क्या है, जुकाम 6 to 7 डेज की एक साइकिल होती है, जो कि एक वायरल इन्फेक्शन इन्फ्लुएंजा वायरस के थ्रू होती है। अगर आप कोई मेडिकेशन भी ना ले, कोई दवाई भी ना ले जुकाम में, तो आप 7 दिन बाद स्वतः ठीक हो जाएंगे, ये आपको भी पता है। बट होता क्या है, जो 6 to 7 डेज होते हैं बहुत ज्यादा इरिटेटिंग, पेनफुल हो जाते हैं। क्यों? नाक से पानी आना, आंख से पानी आना। तो पेशेंट क्या करता है, हड़बड़ी में कोई भी एक एंटी एलर्जिक या तो घर पे रखी हुई या किसी मेडिकल स्टोर से जाके ले लेते, या किसी काढ़े का सेवन कर लेते हैं, होममेड रेमेडी का। तो वो क्या करता है, इनडायरेक्टली आपकी खांसी को जमा देता है, जिसकी वजह से आपके जुकाम को जमा देता है। और वो आपको जहां 7 डेज में ठीक होना चाहिए, 15 दिन, 20 दिन, 1 महीने तक फिर आप खांसी से परेशान रहते हैं। ये तो एक बहुत ही कॉमन सिम्टम है जो आपको बता रहा हूँ कि जुकाम के 90% पेशेंट जो है वो हल्की या ज्यादा खांसी से परेशान रहते हैं। एक तो ये कारण हो गया। दूसरा बहुत ही बेसिक लक्षण देखा गया है दोस्तों, जिनको रेकरेंट टॉन्सिलाइटिस, जिनकी टॉन्सिल अक्सर सूजी हुई रहती है या बढ़ी हुई रहती है, चाहे बच्चे और यहाँ तक कि बड़ों में भी ये कैटेगरी पाई गई है, उनको आए दिन खांसी की दिक्कत, या हो सकता है उनको फीवर आना, या किसी तरह की गले की एलर्जी की दिक्कत अक्सर पाई जाएगी। तो ये मैं इसलिए चर्चा कर रहा हूँ कि कारणों के साथ आप इस पर भी विचार करें। अगर मेरी टॉन्सिल बढ़ी है तो मुझे अक्सर इस तरह की दिक्कत हो सकती है, तो क्यों ना टॉन्सिल का ट्रीटमेंट करा लेते हैं कि आगे चल के हमें खांसी या रेकरेंट बार बार बुखार वगैरह जैसी दिक्कत हो ही ना। तो एक तो कारण हो गया जुकाम, जो कि आगे चल के आपका बन सकता है खांसी। दूसरा, अगर आपको टॉन्सिलाइटिस, काफी बड़ी बड़ी टॉन्सिल हो रखी है, तो भी आपको खांसी आ सकती है। तीसरा एक केस बनता है दोस्तों, जिनको ब्रोंकाइटिस की दिक्कत रहती है। बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनकी सांस की जो नलियां हैं उनमें माइल्ड सूजन सी आ जाती है, इसी सूजन को हम लोग ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। और ऐसे बच्चों में कफ का होना बहुत ही कॉमन पाया जाता है। नेक्स्ट कैटेगरी है दोस्तों अस्थमा, और अस्थमा से एक रिलेटेड है एलर्जिक अस्थमा। दोनों में थोड़ा सा अंतर ये है दोस्तों, एलर्जिक अस्थमा में पेशेंट को क्या होता है, कोई एक ट्रिगर्ड फैक्टर, धुआं या कोई भी धूल मिट्टी से दिक्कत होती है, और उसकी वजह से पेशेंट 8-10 दिन खांसी से परेशान होता है और बाद में उसे सांस फूलने लगती है। तो ये एलर्जिक अस्थमा की कैटेगरी हो गई। और प्लेन अगर हम लोग अस्थमा की बात करें तो दोस्तों वहां पे होता क्या है, पेशेंट नॉर्मली धूल या कहीं भी बाहर निकलता है या किसी इमोशनल फैक्टर से भी तुरंत ही पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत प्लस खांसी जैसी समस्या होने लगती है। और अगर प्योर एलर्जिक केसेस की बात करें, बहुत सारे पेशेंट हैं जिनको गले में एलर्जी रहती है और उनको आए दिन किसी ना किसी फॉरेन पार्टिकल की वजह से गले में खांसी जैसी दिक्कत बनी रहती है। जब भी एलर्जी की बात आती है, सिर्फ गले की एलर्जी नहीं, किसी भी वैरायटी ऑफ एलर्जीज की अगर हम लोग बात करते हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपके इम्यून सिस्टम से जुड़ा हुआ होता है, आपकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है उससे जुड़ा हुआ होता है। और शॉर्ट में थोड़ा सा मैं आपको समझाना चाहूंगा दोस्तों, अगर आपको किसी भी तरह की एलर्जी है, कोशिश करिए हेल्दी खाना खाइए, थोड़ी सी अच्छी लाइफस्टाइल, एक्सरसाइज शुरू करिए। इससे होगा क्या, आपका जो इम्यून सिस्टम कंफ्यूज होके किसी फॉरेन पार्टिकल के लिए रिस्पांस कर रहा है, जिससे आपको खांसी आ रही है, या अन्य एलर्जी की बात करें, स्किन पर चकत्ते पड़ जा रहे हैं, हमारी इम्यूनिटी खुद में इतनी क्षमता रखती है कि वो कंफ्यूजन जो है, फॉरेन पार्टिकल से जो इरिटेशन है, वो नहीं होने देगी। तो अच्छा इम्यून सिस्टम बनाने की कोशिश करें। सभी ऐसे मरीज जो कि एलर्जी परेशान है, अब वो एलर्जी चाहे गले की हो, चाहे स्किन की हो या नोज की हो, किसी भी तरह की एलर्जी हो। बहरहाल वापस आते हैं दोस्तों, तो 3 कौन सी बेस्ट मेडिसिन है, ये तो कारण हो गए हम लोग की खांसी के कि क्यों खांसी आ सकती है। 3 बेस्ट मेडिसिन में से सबसे पहली मेडिसिन है दोस्तों र्यूमेक्स। र्यूमेक्स 30 पोटेंसी में आप ले सकते हैं।
सुबह दोपहर शाम या हर 4-4 घंटे पर 2 से 3 ड्रॉप अपनी जबान पर ले सकते हैं। अगर टेस्ट में ना अच्छी लगे तो 1 चम्मच पानी थोड़ा सा गर्म हो तो बहुत अच्छी बात है, गुनगुने पानी में डालिए। सुबह दोपहर शाम या दिन में 4 बार हर 4-4 घंटे पर आप इसे ले सकते हैं। सिम्टम क्या रहेगा? रिमेक्स के पेशेंट को दोस्तों गले में इरिटेशन, काफी ज्यादा इरिटेशन महसूस होती है, ऐसा लगता है कुछ रेंग रहा है या कुछ इरिटेशन हो रही है, ये फीलिंग बनी रहेगी। साथ ही साथ जब पेशेंट रात में सोएगा तो खांसी ज्यादा आने लगती है, और जब सांस अंदर की तरफ लेता है पेशेंट, इंस्पिरेशन हम लोग बोलते हैं कि आप सांस लीजिए, तो पेशेंट जब भी सांस लेने की कोशिश करता है तो रिफ्लेक्स के रूप में खांसी आना शुरू हो जाती है। तो रिमेक्स याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों स्पॉन्जिया। स्पॉन्जिया में वैरायटी होती है खांसी की, सूखी भी हो सकती है, गीली भी हो सकती है, बट मैटर क्या करता है, पेशेंट को खांसी जो है अधिकतर सूखी खांसी होनी चाहिए। और जब पेशेंट गर्म पानी या गर्म खाना या चाय या कॉफी वॉटएवर जो भी गर्म चीज अगर सेवन करता है तो पेशेंट का ये रहता है कि डॉक्टर साहब जब मैं गर्म चीजें खाता पीता हूँ तो गले में बड़ा अच्छा फील होता है। उदाहरण के तौर पे समझ सकते हैं, रात में सोता हुआ एक पेशेंट जिसको काफी ज्यादा खांसी आ रही है, ये बहुत ही कंफ्यूजिंग सिम्टम हो जाता है दोस्तों। रात में कई सारी दवाएं हैं जिनकी खांसी बढ़ जाती है। अभी हम लोगों ने अरीलिया रेसिमोसा, नेक्स्ट हम लोग आने वाले हैं उसकी बात करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने बात की है र्यूमेक्स की, और अभी हम लोग बात करें इस पर। तीनों में ही रात में खांसी काफी ज्यादा होती है, बट थोड़ा थोड़ा सा ही अंतर है जिसे आपको समझना है। तो स्पॉन्जिया की खांसी अगर रात में बढ़ रही है तो पेशेंट उठेगा, गर्म पानी करेगा, पिएगा, आराम हो जाएगा गले की खांसी में और सो जाएगा। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा। अगर गर्म ड्रिंक से या खाने पीने से पेशेंट को खांसी में काफी ज्यादा आराम हो रहा है तो स्पॉन्जिया निसंदेह आपको 3 से 4 ड्रॉप सीधे जबान पर लेनी है। सुबह दोपहर शाम आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप चाहे तो 4-4 घंटे के गैप पर भी इसका सेवन कर सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है दोस्तों अरीलिया रेसिमोसा, जिसको हमने अभी बोला कि चर्चा करने वाले हैं। अरीलिया रेसिमोसा की बहुत खास बात है दोस्तों, स्लीपिंग एग्रावेशन है, या कह सकते हैं लाइंग डाउन एग्रावेशन है। पेशेंट दोपहर में लेटे, चाहे शाम में लेटे या रात में लेटे, जो लेटने वाली पोजीशन है, पेशेंट बेंच पे बैठे बैठे सो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो जब लेटने की कोशिश करता है तो उसे बहुत ज्यादा खांसी आती है। हो सकता है चेयर पे या सोफे पे ही बैठे बैठे पेशेंट सोना ज्यादा पसंद करे। अरीलिया की एक और बहुत खास बात है दोस्तों, इसमें स्नीजिंग, छींक आना। अगर किसी को तुरंत जुकाम हुआ और खांसी भी परेशान कर रही है, लाइंग डाउन एग्रावेशन, लेटने पे खांसी बढ़ रही, तब तो सोचना ही सोचना है आपको अरीलिया को। अगर पेशेंट को जुकाम हुआ है, नाक भी बह रही है और खांसी से भी पेशेंट बहुत ज्यादा परेशान है, छींक भी आ रही है पेशेंट को, अरीलिया रेसिमोसा पहली मेडिसिन है। 30 पोटेंसी में हर 4-4 घंटे पर दें और आप देखेंगे आपको काफी चमत्कारी रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों ये 3 मेडिसिन है। अदरवाइज इसके अलावा मुझे लगता है बहुत सारी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो कि खांसी में काम करती है, बट कई सारे केसेस में आप देखेंगे इन्हीं 3 दवाओं से आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों 2 पेटेंट दवाएं। एक तो सिरप फॉर्म में है, पहले भी मैं चर्चा कर चुका हूँ, वीजल मिक्सचर। ये दोस्तों 1 ढक्कन सुबह दोपहर शाम एडल्ट, और बच्चे अगर ले रहे हैं तो आधा ढक्कन सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। इसका अलग भी वीडियो मैंने बना रखा है। इसी तरह बहुत सारे लोगों को सिरप फॉर्म में दवाएं लेना अच्छा नहीं लगता है, स्वाद उन्हें समझ नहीं आता है, तो इसके लिए आप चाहें तो 7 नंबर ड्रॉप आती है एडेल, जर्मन कंपनी की, खांसी की ही ड्रॉप है दोस्तों। काफी अच्छा इसका भी आपको रिस्पांस मिल जाएगा। 15 से 20 बूंद सुबह दोपहर शाम गुनगुने पानी में ले, कई वैरायटी की कफ में यह आपको तत्काल आराम दे देगा दोस्तों। तो आप याद रखिएगा एडेल 7 नंबर ड्रॉप, 15 से 20 बूंद सुबह दोपहर शाम आपको सेवन करना है। एक एक्स्ट्रा लाइन में बोलना चाहता हूँ दोस्तों, जो टॉन्सिलाइटिस के पेशेंट हैं, और ये अक्सर आप ऑब्जर्व करेंगे जिनकी टॉन्सिल बड़ी है, आए दिन सर्दी खांसी बुखार से परेशान रहते हैं, उनसे मेरा निवेदन है, यहाँ तक कि सभी खांसी के पेशेंट से मेरा निवेदन है कि पानी में थोड़ा सा हल्दी डाल लें और उसको फिल्टर कर लें और सुबह शाम थोड़ा होल्ड करें। हल्दी एक एंटीसेप्टिक का भी काम करती है, साथ ही साथ आपके गले में अगर किसी तरह की इंजरी होगी तो उसको भी हील करने की बहुत अच्छी क्षमता रखती है। अगर हल्दी आपको नहीं टाइम मिल रहा है सब के लिए, तो आप होम्योपैथिक शॉप से कुरकुमा लौंगा नाम का मदर टिंचर ले सकते हैं, जिसकी 20 से 30 ड्रॉप आप सुबह शाम एक चाय वाले कप में, गुनगुने कप में पानी लें, 20 से 30 बूंद डालें और उसे गले में थोड़ा सा गार्गिल या होल्ड कर सकते हैं, सुबह शाम करें। आप देखें 2 ही दिन में आपकी मैक्सिमम जितनी भी खांसी की प्रॉब्लम होगी या गले में इरिटेशन होगी, आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। वीडियो से संबंधित दोस्तों अगर कोई भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या अगर आप कंसल्ट करना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर एक व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, वहां पर जाके आप अपॉइंटमेंट लेके परामर्श ले सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।